व्यूअर वेलकम टू माई चैनल। अज तुहानूं जी फार्म विखाउण डए आ। ये आसफ भट्टी साहब ने उन्हों का फार्म आ फाएवाली दे विच। ये चौधरी सरवर नंबरदार साहब सीगे, उन्हों दे हैगे ने पोते चौधरी गुलाम अहमद नंबरदार साहब मरहूम जिहड़े ने उन्हों दे साहबजादे ने जिन्हों का यह फार्म आ। चौधरी सरवर नंबरदार साहब जिहड़े ने वो बड़े जबरदस्त किस्म के चौधरी सीगे, इस इलाके के फाएवाली के नंबरदार सीगे, जिन्होंने नवाकोट चक नंबर 79 भी कहने हैं। तहसील जिहड़ी इन्हां दी हैगी है सफदराबाद बनी, ढाबा सिंह जिन्होंने कहने हैं, जिला इन्हां दा शेखुपुरा। तो बड़े बड़े चौधरी सीगे, बड़े बड़े इन्हां दे है सी दादा जी जिहड़े ने चौधरी सरवर नंबरदार, तो बड़ा उन्हां दा नाम सीगा। इन्हां दे जिहड़े है सी ना, तुसीं कह लो कि वालद साहब ये आसफ साहब दे जिन्हों का यह फार्म आ, बड़ा वड्डा फार्म इन्हों का, वो चौधरी गुलाम अहमद नंबरदार जिहड़े ने वो सीगे। इस तमाम फैमिली जिहड़ी है ना, इन्हां दी वालदा भी जिहड़ी चौधरी उमरजाद संधू साहब की हमशीरा वड्डी, ते अकरम संधू साहब की जिहड़ी आ ताए की बेटी आ, वो इन्हां दी वालदा वा चौधरी गुलाम अहमद नंबरदार के घर की जिहड़ी आ। तो ये चार भाई ने, हमायूं ते नासर ते अपना आसफ ते मनव्वर, इन्हां दी वालदा ने। ते उमरजाद संधू सिकंदर ते अपना खिजर आजाद संधू की जिहड़ी हमशीरा इन्हां दी जिहड़ी वालदा, ते चौधरी अकरम संधू साहब की जिहड़ी ने वो हैगियां ने वो अपना ताए की बेटी है। तो ये सारी फैमिली कैनेडा हुंदी है, ते चारे भाई कैनेडा हुंदे ने, इन्हां दी हमशीरा भी कैनेडा हुंदियां ने, इन्हां दी वालदा भी उत्थे हुंदी है। तो इत्थे इन्हां दी जमीन आ, ये नंबरदार ने इस पिंड दे फाएवाली दे। ते इन्हां दे कोल कोई तकरीबन 100-150 मझ वा जिहड़ी इन्हां दे फार्म च आ। ते इन्हां दे घोड़े ने, बाकी जानवर ने, ऊठ ने, ते इन्हां ने मगरमच्छ भी रखेआ वा। ते उस तो इलावा इन्हां को परिंदे ने बड़े नायाब किस्म दे, ते जानवर ने कोई इन्हां कोई 11-12 घोड़े ने। ते बहुत मतलब कह लो कि जबरदस्त किस्म का इन्हां दा जिहड़ा स्ट्रक्चर आ जिहड़ा इन्हां ने बनाया वा। मेरे नाल जिहड़े ने वो अपना चौधरी अपना उमरजाद संधू साहब ने भी कैनेडा तो आए ने, इन्हां दे मामू जी ने चौधरी आसफ दे। ते नाल मेरे राणा आशिक साहब ने डिप्टी वाले हो, ते बाकी उन्हां दे जिहड़े ने ना ये मुलाजम ने, उन्हां दे कोई 8-10 मुलाजम ने इत्थे। ते इन्हां दा बड़ा अच्छा इन्हां दा फार्म आ। फाएवाली तुसीं जावो ना, ते वड़दियां सार तुसीं पिंड च दाखल हुंदे जे ना, ते बाहर नहर तो ही तुहानूं ये नज़र आ जांदा। तो बहुत जबरदस्त किस्म की लोकेशन है, बिल्कुल पिंड के ही है इन्हां दा फार्म, एक साइड पर आ, अपनी जमीन इन्हां दी विच वा, ते बड़ा वड्डा फार्म तुहानूं दिखाउण डए हैं। तो इन्हां दा बड़ा सिस्टम आ, ते कुत्ते ते हर चीज़ तकरीबन कोई 300-400 जानवर वा जिहड़ा ये फार्म दे विच वा। दुद्ध भी अपना मझां दा जिहड़ा जे रात नूं लैंदे आ, ते इन्हां दा इत्थों व्यापारी लै जांदे ने आके, ते बड़ा इन्हां दा माशाअल्लाह जबरदस्त किस्म का इन्हां दा कारोबार आ। फैमिली सारी वैसे कैनेडा हुंदे ने, ते साढ़े अजीज़ भी ने, रिश्तेदार भी ने बड़े करीबी साढ़े। तो ये लोग जिहड़े ने वो बड़े अरसे दराज तो ये सारे भाई भैणां इन्हां दी वालदा माजदा सब जिहड़े ने वो कैनेडा हुंदे ने। ते इन्हां दे 2 ऊठ ने, तुसीं ये भी देखो ऊँटनी ते ऊठ वा, ते ब्रीडिंग वास्ते ने इन्हां को। ते बाकी इन्हां दे जानवर जिहड़े तुहानूं असीं दिखाउण डए आं। ते फार्म हाउस लिखा है गुलाम अहमद पटवारी जिहड़ा ना नंबरदार साहब इन्हां दे वारस सी। ते इन्हां लिखिआ अपने दरवाजे ते भी मुनाफिक बंदे का दाखला जिहड़ा वा वो मना वा। हुण ये नहीं सानूं पता भी मुनाफिक दा जिहड़ा वा ओह टैस्ट किवें होना भी एह मुनाफिक है कि नहीं। ते जिहड़ा इन्हां दी पिछली साइड ते भी इन्हां ने रखिआ वा अपना जगह, वो घोड़ियां वास्ते आ, ते जिहड़े बाकी जानवर ने उन्हां वास्ते आ। कबूतर इन्हां को बेतहाशा वा। ते इन्हां दी जमीन है पिछे सारी, ते नाल इन्हां दा जिहड़ा वा वो देख लो बहुत बड़ा वड्डा फार्म आ, ते बहुत जबरदस्त किस्म की जिहड़ी जगह ना वो इन्हां दी लोकेशन ते है। बहुत तकरीबन 2-3 अपना किल्लियां दे विच इन्हां दा फार्म आ जिहड़ा इन्हां ने पाया वा। ते इहदी पिछली साइड आ, ते इत्थे जिहड़ा वा इन्हां ने मुख्तलिफ किस्म के परिंदे ते जानवर जिहड़े रखे ने, जगह तमीर करने ने बैठक वास्ते। ते जिहड़ा इन्हां दी सामने घोड़े ने, ते साइड जिहड़ी है इत्थे इन्हां दे दूसरे परिंदे जानवर जिहड़े ने वो मौजूद ने।
ਬੱਤਖਾਂ ਨੇ, ਮੋਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦੂਸਰੇ ਪਰਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਆ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਇੱਕ ਸਟਾਕ ਰੱਖਿਆ ਵਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਨਵਰ ਵਾ। ਇਹ ਆਸਫ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਚੌਧਰੀ ਆਸਫ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਜੇ ਆਪਣਾ ਫਾਰਮ, ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਥੇ ਹੈ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਫਾਰਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦੇ ਆ। ਬੜੇ ਨਾਇਬ ਕਿਸਮ ਦੇ ਪਰਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਆ। ਅਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਆਵੋ ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਬੜੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਟਾਪ ਕਲਾਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੱਝਾਂ ਨੇ, ਗਾਵਾਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਘੋੜੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਘੋੜੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਨਸਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਜਾਨਵਰ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਮੌਜੂਦ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਘੋੜੀਆਂ ਘੋੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਧੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਪੂਰਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਹਿ ਲਓ ਪਈ ਹਰ ਸਮਾਨ ਆ, ਅਤੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਆ। ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਵੀ ਇਹ ਖੁਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਡੰਗਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਫੀਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਆ ਚਾਰਾ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਵਗੈਰਾ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਆਏ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਵਫਾਏ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਨਵਾਂਕੋਟ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆ, ਅਤੇ ਅਜੇ ਮਜ਼ੀਦ ਇਹਨੂੰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਦੇਖਣਾ ਹੋਏ ਅਤੇ ਆ ਜਾਓ। ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਨਵਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਿਸਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਆ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਆਈ ਹੋਪ ਦੈਟ ਯੂ ਵਿਲ ਬੀ appreciating this. So this is a really wonderful place in Phayawali, and it is a district, Sheikhupura Tehsil is Mandi Daba Singh, now it's called Safdarabad, and it is a really a good village, 79 in NawaKot RB, and it is on the road between Shahkot and Safdarabad. And Chaudhry Muhammad Asif is the owner of this farm, and he is the grandson of Chaudhry Sarwar Nambardar, and his father was Ghulam Ahmed Nambardar. Thank you very much for watching, or please subscribe this. Allah Hafiz.